आकाश्वाणी के सागर केंदर की इस कवियत्री गोष्ठी में आप सभी श्रोताओं का हार्दिक स्वागत है। यह बहुत ही सुखत संयोग है कि आज अंतराष्ट्री महिला दिवस और हमारा रंग पर्व होली एक ही दिन मनाया जा रहा है। इसलिए हमारा उत्साह, उमंग और उल्लास दूना हो गया है। श्रीमती सुनीला सराफ, डाक्टर करुणा ठाकुर, डाक्टर चंचला दवे और मैं स्वैम डाक्टर शरत्सिह। तो इस गोष्ठी का आगास करने के लिए मैं आमंत्रित करती हूँ मधूर स्वर और कावि सौंदरे की धनी श्रीमती सुनीला सराफ जी को। सुनीला जी आईए और अपनी रचनाओं का रसा स्वाधन कराईए। धन्यवाद शरत जी आज अंतराश्टिय महिला दिवस के शुब आउसर पर मैं नारी महिमा पर एक गीत प्रिस्तुत करने जा रही हूँ। क्या जस्वाद थे प्रिस्वाद देश की शान है नारी वतन का मान है नारी कभी सीता कभी राधा कभी दुरगा कभी पारा बहाई हर जगाई इसने कर्तब्यों की जलदारा कि ये बलिदान है भारी बड़ाती मान है नारी देश की शान है नारी वतन का मान है नारी रूप धर करके काली का किया संभार दानबों का लिया फिर हाथ में खप पर रखा उतार चंडी का क्या बात है बहुत कुछ देविता इन के कर जोड़ें करें समान नारी का कभी रत तूट जाए तो तरजनी ये लगाती है आप सभी जानते हैं जब दसरजी के रत का पहिया तूट गया था तो केकई जी ने अपनी उंगली रत की पहिय में लगा कर बहुत धूर तक रत को ले गई थी उसी का जिक्र है कभी रत तूट जाए तो तरजनी ये लगाती है पीट पर बांद कर बच्चे कुरण में कूद जाती है क्या बात है बहुत सुन्दर ये जहांसी की रानी है देश पर ये बलीदानी है देश की शान है नारी वतन का मान है नारी बहुत सुन्दर रचना अभी आपने सुनी लजी से सुनी और मैं उनसे अनुरोद करूँगी कि कुछ पंक्तियां और सुनाएं हमें और इसी तरह से हमें रसा स्वादित करें मैं अब नारी पर कुछ दोहे सुनाने जा रही है सुनिएगा दुरगा तुम नारायनी जग की पालन हार बिना तुम्हारे जग नहीं कैसे हो उद्धार नारी कैसे हो उद्धार वर्षों से तुम सह रही क्यों हिंसा की मार त्याग जने तुम कर रही बेही करते वार स्वाबी मानी तुम बनो करतब्यों की खान सारा जग पूजा करे विदी का यही बिधान सहती अथ्याचार क्यों सुनेगा सहती अथ्याचार क्यों अपने को पहचान ज्यान संपदा की धनी गरिमा अपनी जान नारी गरिमा अपनी जान गरिमा अपनी जान धन्यवाद नारी की गरिमा को यहां अपने दोहों के द्वारा प्रस्तुत कर के सुनीला जी ने सबको नारी के व्यक्तित्व और स्वाभिमान से परिचित कराया और उनकी इन सुन्दर रचनाओं के बाद मैं आवाज दे रही हूं टाक्टर करुणा ठाकुर जी को जिनकी कावे प्रस्तुती हृदय को जंकृत कर देती है तो आईए करुणा जी स्वागत है आपका बहुत बहुत धन्यवाद शारत जी अंतराश्टी ये महला दिवस और होली का पर्व एक ही दिन पढ़ रहा है मैं समय की बंदेश है इसलिए गीत तो पढ़ूँगी लेकिन उनके चार में से दो बंद पढ़ूँगी दो दो कर दूँगी दो नों गीतों का पहले एक मुक तक आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ नारी से रिलेटेट हूँ कि भारत देश में नारी को शक्ती मानते हैं हम कि ना सिर्फ मानते ताकत को उसकी जानते हैं हम क्या बात बहुत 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 है वहीं कुछ बेटियों की जान ले लेते अजनमी में कहा देवी की शक्ती को भला पहचानते हैं हम कहा देवी की शक्ती को भला पहचानते हैं हम बहुत बहुत सुद्दर इसके बाद एक गीताब के साथ देवी शक्ती की शक्ती की शिंदगाने आंसो की एक कहानी आशों में ढलके तिल तिल जली जवानी इन आशों में ढलके तिल तिल जली जवानी आशों के एक कहानी प्रतीकों के माध्यम से अपनी बात करती हूँ कि औरत थी वो भी सीता औरत थी वो भी सीता शंकित चरित पुनीता विश्पात्र कर दिया था मीरा निमुख से रीता सोगनी पथ के गाथा कहती थी मेरी नानी, सौगनी पथ की गाथा, कहती थी मेरी नानी, औरत की जिंदगानी, आंसु की एक कहानी, मैं भी नदी सद्रशु हूँ, और सिंधु में विले हूँ, संपूनिता यही है, अंतर अतल निले हूँ, पर हाए मेरी विपदा, उस सिंधुने ना जानी, मैं बूंद बूंद करके, जिसमें सदा समानी, औरत की जिंदगानी, आंसु की एक कहानी, कि बस इतनी दासता है, कहने को आप सबसे, अभी भी हमारे यहां के परिवारों की इस्तिती है, कि यदि कोई मंत्रडा होती है, तो उसमें गॉरत की राय नहीं ली जाती, कहते हैं ने, आप रहन दो, आपस में सला कर लेंगे, इस पर है यह, कि एक पुरुष और एक नारी से मिलकर एक परिवार बनता है, देखेगा, कि बस इतनी दासता है, कहने को आप सब से, घर एक बन रहा है, नारी से एक नर से, हमको भी अपने समही, समझो सदा सयानी, पौरत की जिन्द कहनी, आशो की एक कहनी, बस एक गीदा परसुत करूँगे आपके सामने, मुझे लगता है कि महला दिवस पर इससे बड़ी शुप कामना कोई नहीं हो सकती, कि एक इस्तरी पुत्री की कामना करें कि मेरे यहां पुत्री जन में ले और उस पुत्री को अच्छी शिक्षा दे, उस पर देखेगा मेरे यह गीद है, उत्तर प्रदेश में जहां कि मैं हूँ वहां पर लड़की को चिरया कहते हैं, कि वो फुर्र से उड़ जाती है, तो यहां पर लड़की के लिए लिए बेटी के लिए चिरया शब्द का प्रियोंकिया है, कि मेरी भूर की चिरया आंगन में उड़ने आयो कि मेरी भूर की चिरया आंगन में उड़ने आयो बादल सी तू बरसियो और धूप सी सवरियो मेरी भूर की चिरया आंगन में उड़ने आयो सुबहा को मंत्र बनकर संध्या को आरती सी सुबहा को मंत्र बनकर संध्या को आरती सी वेदों की तूर चासी बोलों में भारती सी वेदों की तूर चासी बोलों में भारती सी चन्दा की चांदनी सी छट पे उतरने ऐईओ मेरी भूर की चिरया आंगन में उड़ने ऐईओ अब देखें उसको सीख दे रही है कि खुद को बचा के उड़ियो या बाज भी बहुत है बाज बक्षे खुद को बचा के उड़ियो या बाज भी बहुत है तू तो बहुत है भोली या घात भी बहुत है तू तो बहुत है भोली या घात भी बहुत है ओ मेरी तू गौरहिया फुर फुर फुदकने आईयो क्या बाज पुसंदर पुसंदर ज़िया आंगन में उड़ने यो बन के मशाल जलियो रातें बहुत हैं काली नदियों को बांधने की हैं रातें शातिरानी बन के मशाल जलियो मेरी गुडिया मेरे घर हर जनम तु आईयो मेरी भूरे की चिरया आंगन में उड़ने यो आखरी बन प्रस्तुत करती हूं कि मैने बेफ्छा के दामन मांगा तुझे खुदा से भरदी पे तुझे को भेजा ईश्वर ने आसमा से धरती पे तुझ को भेजा इश्वर ने आसमा से चंडी सी तु उतरियो दानव संघार करियो चंडी सी तु उतरियो दानव संघार करियो मेरी भोर की चिरईया आंगन में उड़ने अयो दन्यवाद बहुत सुन्दर करुणा जी आपने एक इस्त्री के द्वारा पुत्री की कामना की जो बात अपनी कावे रचना के द्वारा प्रस्तुत की अद्भुत है सभी को इसकी कामना करना चाहिए क्योंकि इस्त्री और पुरुश दोनों ही समाज के लिए समान रूप से आवश्यक हैं दोनों से ही समाज की सनरचना होती है और भाविश्य निर्धारित होता है बहुत अच्छी बात कहिए आपने और अब मैं आमंत्रित करती हूँ डाक्टर चंचला दवे जी को जो एक समर्थ कवेत्री हैं और हमेशा बहुत सुन्दर कविताएं प देवस पर मैं भी आप सबका अभिनंदन करती हूँ और इस अवसर पर महिला देवस पर मैं मां पर अपनी कविता प्रस्तुत करती हूँ कि कविता में बची रहेगी मां कविता का शीर्षक है कविता में बची रहेगी मां खुद को देखती हूं आइने में मां याद आती ह खुद को देखती हूँ आईने में मा याद आती है अभी अभी आएगी और अपने पोपले मुह से डाटेगी मुझे मेरे उलजे बालों को सुलजाएगी और असंखे जुड़ियों के बीच भी मुस्कुराएगी मा पिता मरे तब हमारी भूख बनी हमारी प्यास बनी हमें पालने में पालना बनी अभी अभी आकर जुलाएगी मा हमें पालने में पालना बनी अभी अभी आकर जुलाएगी मा दीवार का जरता पलस्तर है मा एक दिन आएगा जब नहीं होगी मा तब हम से दूर केवल कविता में बची रहेगी मा कविता में बची रहेगी मा अब मैं अपनी दूसरी कविता प्रस्तुत करती हूँ मैं बच्पन से ऐसी ही हूँ कविता का शिंशक है हाँ मैं ऐसी ही हूँ बच्पन से मैं ऐसी ही हूँ होली की ज्वाला के साथ जन्मी होना तो चाहिए था आग मुझे पर पानी ही रह गई, कि होली की ज्वाला के साथ जन्मी होना तो चाहिए था आग मुझे पर पानी ही रह गई, निहायत डरी सहमी अपने को सबसे कम तर आखने वाली हर प्रतिक्रिया भै से घिरी, ना नंबे बाल थे, ना पैरों में चपल धंग की, उधारी का कोट पहन कर इठलाती और अपने को राजरानी समझती, रास्ते में पड़े पत्थरों से ठोकर खाती, लहू लुहान पैरों से चलती गिरती पड़ती, मैं कब बड़ी हो गई, जीवन के जंजा से निपट्ती, आज कहां सी कहां पहुँच गई है, आज भी दूसरों के दुख से मन भिगोने वाली, दूसरों की तेड़ी बात का सीधार्थ खोजने वाली, बहुत पानी की चाह आज भी नहीं है, बहुत पानी की चाह आज भी नहीं है, मिल गया जो बड़ों की पुन्याई, अपनी उकाद से अधिक, आज भी बिलकुल भावुक, डरपोक, हाँ मैं ऐसी ही हूँ, हाँ मैं ऐसी ही हूँ, कविता का शीशक है उसकी चिथी, उसकी चिथी समाल कर रखी है साडियों के नीचे, उसकी चिथी समाल कर रखी है साडियों के नीचे, सहेज तु हूँ सल्वते, सहेज ती हूँ सल्वते हर बार की तरह, तब पढ़ती हूँ उसे पढ़ने की तरह, तब पढ़ती हूँ उस पढ़ने की तरह, साथ पर्तों की तह में दबा, अभी व्यक्तिका साहस, साथ पर्तों की तह में दबा, अभी व्यक्तिका साहस, संजु नहीं पाती, संजो नहीं पाती भूकी रहूंगी फटे चीथडों में सोऊंगी बरसाथ और बम के गोलों से बचाऊंगी उसकी चिथ्थी एक दिन जब आएगा आतंक तब भी कहूंगी ले जाओ सब कुछ बची रहने दुखेवल चिथ्थी क्योंकि उसमें हैं इमानदार सूरज और नदी की आग धन्यवाद बहुत ही अच्छी कविता हैं चंचला जी मैं ऐसी ही हूँ और उसके चिथ्थी बिल्कुल आपने भाव विभोर कर दिया हम सभी बहनों को हम सभी शोताओं को और इन अच्छी कविताओं के लिए आप को बहुत बहुत धन्यवाद अब मैं इस अंतराष्टिय महिला दिवस पर इस देश की जानीवानी साहित्यकार जिन्होंने ना केवल सागर नगर का अपितु देश का गोरो भी बढ़ाया है ऐसी शरसें जो अभी तक बहुत ही सार्थक, सारगर्भित और प्रभावी संचालन कर रही थी अब मैं उन्हे आमंत्रित करती हूं अपनी रचनाओं से हमें सराबूर करें जी, बहुत-बहुत धन्यवाद चंचला जी, अंतराष्ट्री महिला दिवस पर हम महिलाएं अपने जियों के बारे में चर्चाएं करती हैं और तब बहुत खुशी होती हैं जब हम अपनी बहनों को आगे बढ उठ गए हैं औरतों के जो कदम वो ना रुकेंगे मुश्किलों के हैं जो परवत उनके आगे अब जुकेंगे उठ गए हैं औरतों के जो कदम वो ना रुकेंगे मुश्किलों के हैं जो परवत उनके आगे अब जुकेंगे था अंधेरा जिन्दगी में उनकी बेशक ही कभी पर यकिनन उनके हाथों ही यहां दीपक जलेंगे पर यकिनन उनके हाथों ही यहां दीपक जलेंगे और ये शेर ध्यान चाहूंगी पारही शिक्छा उडाने भर रही है वे गगन में पारही शिक्छा उडाने भर रही है वे गगन में देश की उन्नती में उनके भी निशा शामिल रहेंगे तो वे नहीं कमजोर है अब और नाला चार है उनकी हिम्मत से हजारों रासते बनते चलेंगे उनकी हिम्मत से हजारों रासते बनते चलेंगे और मता अज़ कर रही हूँ सीख लें प्रतिरोध बहने हर बुराई का शरद सीख लें प्रतिरोध बहने हर बुराई का शरद देख लेना द्वार सुख के फिर सतह खुलने लगेंगे उठ गए हैं औरतों के जो कदम वो ना रुकेंगे मुश्किलों के हैं जो परवत उनके आगे अप छूकेंगे बहुत खुबसूरत बहुत सुना पंची धन्यवाद बहनू तो ये था कवेत्री गोष्ठी का प्रतम दौर जब हमने अंतराश्ट्री महिला दिवस मनाते हुए महिलाओं के शशक्तिकरण की बात की महिलाओं के जीवन की बात की अपने कावे रचनाओं के द्वारा और अब कुष्ठी का दूसरा दौर आरंप करते हुए मैं यहां आग्रह करूंगी अपनी कवेत्री बहनों से कि अब जरा मूड में आ जाएं और शोताओं को होली के रंगों से सराबोर कर दें तो मैं सरुप्थम आमंत्रित करती हूं कवेत्री श्रीमती सुनीला सराफ जी को आईए सुनीला सराफ जी स्वागत है आपका धनिवाश रजी होली पर मैं कुछ दोहे सुनाना चाहती हूं जी स्वागत है खोली आई जूमके भई मस्त हुरियार मन भावन ते उहारे ये प्रेम पगी बोचार होली प्रेम पगी बोचार फागुन में उड़ने लगा अभीरा रंग फुहार राधा डूबी रंज में आओ क्रेश्न मुरार आओ क्रेश्न मुरार आगे सुनिएगा जी सुवागती बेद भाव सब भूल कर बेद भाव सब भूल कर खुशियां बाटे आज पर वो शांती के दूत हैं हमको इन परनाज होली हमको इन परनाज अभी की होली मैं सजन अभी की होली मैं सजन मन बिरहा की आग भोजी आई आंगना खेलन मों से फाग होली बेद भावी की होली तो मशोर है भावी और जी जाजी जादा रंग लाते हैं होली मैं प्रेम रंग दुनिया रंगे उच नीच ना कोई ऐसी चूनर रंग दियो फटे ना मैली होई होली क्या बात हैं फटे ना मैली होई बाजे ढोल मजीरवा खूब हसी में आई वह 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 मैंने फगवा गाए संग बैठे के कभी समाज होली बैठे के कभी समाज होली बैठे के कभी समाज होली रंगों की बोचार होली रंगों की बोचार इसके बाद में होली पर एक पारम परिगी जो हमारे यहां होते हैं बुन्दिल खंड में मैं उसको सुनाना चाहूँगी देखिए कैसे मनुहार करते हुगे होली मन आई जाती है हमारे यहां बुन्दिल खंड में सुनिएगा मुपे रंगाने डारो साबरिया रंग डारो ऐसो रंग डारो अरे प्रीत की छोड़ो पिछ करिया मुपे रंगाने डारो साबरिया सुनार जिजी ने खेली बोजाईने खेली जिजी ने खेली बोजाईने केली अरे प्रेंग में अरे प्रेंग में रंग दई चुनरिया मुपे रंगाने डारो साबरिया सब सखियां हिले मिले कर केलें अरे फगुआ गाए मोरे पिया क्या बत फगुआ गाए मोरे पिया रादाने केली रुक मनने केली अरे हम काए को रे रे बें पिया मोपे रंगाने डारो साबरिया क्या बत बहुत सुनिलजी इतनी बढ़िया बात कहिए आपने की रंग मत डालो और दूसरे दरफ से चाह रहे हैं कि रंग उन पे डाला भी जाए यही तो होली का आनंद है और इस आनंद को आपने याद दिला दिया और लोगों के मन में होली का संचार उमंग का संचार कर दिया बहुत बहुत आपको धन्यवाद और अब मैं डक्टर करुणा ठाकुर जी को आमंतित करती हूँ कि वे अपनी मधुर रचना से होली के इस रंग को और गहरा कर दें स्वागत है करुणा जी धन्यवाद शरत जी अदेश हुआ है तो मैं होली पर कुछ सोनाती हूँ जी स्वागत हैं पहले चार लाइन फिर उसके बार अधा क्रिश्नि के कुछ पद मैं रस्तुत करूंगी जिंदगी के होट रंगने के लिए जिंदगी के होट रंगने के लिए सांस की हर शेह तमूली हो गई तमूली कहते हैं जो पान लगाता उसे जिन्दगी के हूट रंगने के लिए सांस की हर शे तमूली हो गई और राधिके के गाल पर मल कर गुलाल राधिके के गाल पर मल कर गुलाल शाम की हर शाम हो ली हो गई इसके बाद मैं कुछ पद आपको प्रस्तुत करती हूँ का मंद मंद मों से कावत है मुख लाज़ को घूंग़ट पट धरे के ये कृश्ण कह रहा है राधा के लिए कि का मंद मंद मों से कावत है मुख लाज को घुंगट पट धर के मोहे पास ही पास बुलावत है नेना तिर छे तिर छे कर के क्या बात है महोँ चुन्दर तन मन की सुध भूली राधा वास्याम सलोने की सुधे कर के और नेनन सोंडार गुलाल दियो कचो पास गए कचो हट कर के इतनेन मिलावत है हम सोंडार गुलाल दियो कचो पास गए कचो हट कर के इतनेन मिलावत है हम सोंग उत्दातन कोर दवावत है कि इतनेन मिलावत है हम सोंडातन कोर दवावत है मुख ढाक लेत है घूंगट से हमें दरसन को तरसावत रिद्म और कभू सेन चलाए मिलाए नेन कभू सेन चलाए मिलाए नेन हमें बारही बारे ललावत है क्या बात है ललावत है बहुत अच्छ प्योंग और नेक छूहन देत नहीं हम को बस दूरही से ललचावत है नेक छूहन देत नहीं हम को बस दूरही से ललचावत है तीसरा बन पढ़ रही हूँ कि मोरी बैयां गए है अब रादा जी कह रही है ये क्रिश्न कह रहे थे अब रादा जी कह रही है कि मोरी बैयां गए है बर जूरी कहे कवो साज मिलोगी अकेली सकी हनू हात धरे हनू कहते है छुड़ी को हनु हात धरे मुख माही करे मुख ये सुख एक पहेली सकी अधरों पे या धर धर एक करे हर द्वैत को भेद अभेद सकी और सकी कालों कहूं गुन छलिया के वो तो मोसों करे है ठिटोली सकी जाके एक इशारे पे नाच रयो यो सारो जगत ब्रह्मांड सकी वो कैसो मगनमन नाच रयो सकी प्रेम को माखन चाख सकी नहीं मान घटे सम्मान घटे नहीं यामे गटे बाकी साख सकी और हो के प्रेम के बस सर बस हारो तजी स्वर्ग को राज सो लाख सकी कोई नाम धर कोई बाते करे या हजार सकी वो तो प्रेम के रंग रंगो छलिया सब प्रेम पे डारो है वार सकी और कोई मान हरे अप मान करे या बार बार तिरस कार सकी अब काहू की कौन करे पर वाजब प्रेम लियो सिर धार सकी तज लोक की लाज सरम सारी सिर उपर शाम के वारी सकी अब राधारानी कह रही है अपनी सहली से कि तज लोक की लाज सरम सारी सिर उपर शाम के वारी सकी लोग याही कहेंगे भले कहेंगे राधा भाई मतवारी सकी और कैसी लोक की लाज डुबाए चली कैसी लोक की लाज डुबाए चली लगे याकी गई मती मारी सकी क्या बाट है का मंद मंद मुसे कावत है मुख लाज को घूंगट पट धर के क्रिश्न राधा को चिड़ते हैं तो राधा अपनी सकी से कह रही है और बाकी सोहनी सूरत मोहीनी मूरत भर्मावे मोहे भर्मा करके क्या बाट है सबे नाच नचावे उंगली पर छली आ दे ताल सबे करके मैं ऐसे पिया से तो हार गई सक्खी प्राण पिरिती कर करके वो राह चले मूँ से छेड करे सब नाम धरे मुए लरे लरे के अब लागी ना छूटे करूंकारी सक्खी हारी हूं लाख जतन करे के मैं शाम की राधा की राधा के शाम ना समझ परे है समझ करके चाहे ऐसे का हो चाहे वैसे का हो जपलो चाहे नाम पलट करके यह शाम समाई है राधा लली और राधा कोई यो तो है शाम गली आखरी बंद है कि यही कहिके सक्खी मुसे काए चली वो शाम है शाम है राधा लली यही कहके सकी मुसे काए चैली वो शाम है शाम है राधा लली आओ भक्ती गुलाल गुलाल मले आई हो ली आई हो ली जो प्रेम में शाम हुए उसके और राधे भी प्राण प्रिया हो ली आई हो ली आई हो ली खेले हो ली खेले हो ली सुन्दर रचना डाक्टर करुणा ठाकुर जी आपने सुनाई और ऐसा लगा कि बिलकुल द्वापर युग में हम सब पहुँच गए हैं कृष्णा और राधा को अपने समक्ष देख रहे हैं होली खेलते हुए बहुत ही प्यारी रचना और आपको इस फागुनी मांखोल को बनाने के लिए निर्मित करने के लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ बहुत धन्यवाद करुणा जी इस होली के रंगारंग कारिक्रम में इन पंतियों के साथ आमंत्रित करती हूँ शरत सेंजी को कि चंदे चम को शरत गगन में चंदे चम को शरत गगन दवे जी होली का माहल है और हमारी डक्टर सुनीला जी डक्टर कुरुना जी ने इतना अच्छा माहल बना दिया है कि मुझे तो हर तरफ गुलाल ही गुलाल दिखाई दे रहा है तो इसी बात पर मैं एक गजल दे रही हूँ हवाओं में जो दिख रहा ये तैरता गुलाल है मची हुई है धूम जो ये फागुनी का माल है हवाओं में जो दिख रहा ये तैरता गुलाल है मची हुई है धूम जो ये फागुनी का माल है तो होली का दहन के साथ बैर सब जला दिए होली का दहन के साथ बैर सब जला दिए मिल रहे सभी गले नहीं कोई मलाल है तो होली का दहन के साथ बैर सब जला दिए मिल रहे सभी गले नहीं कोई मलाल है तो फाग गा रहा कोई तो जूमता दिखे कोई रंग पर्व में दिखे धमाल ही धमाल है हवाओं में जो दिख रहा ये तैरता गुलाल है मची हुई है धूम जो ये फाग उनी का माल है हर एक युवा में कृष्ण आज युवतियो मेरा धिका हर एक युवा में कृष्ण आज युवतियो मेरा धिका है द्वापरी दिवस बना हिरदय में भी उच्छाल है है द्वापरी दिवस बना हर युवा में कृष्ण आज युवतियों में राधिका है द्वापरी दिवस बना हिर्दै में भी उछाले है तो रंगे हुए है सब यहां तो होली आना रंग से ना कोई भेद भाव है ना कोई भी सवाल है ना कोई भेद भाव है और मकता अर्जगर रही हूँ शर्द की मुठियों में भी दबा हुआ अबीर है निलंबनों में जो रही वो जिन्दगी बहाल है निलंबनों में जो रही वो जिन्दगी बहाल है शर्द की मुठियों में भी दबा हुआ अबीर है निलंबनों में जो रही वो जिन्दगी बहाल है हवाओं में जो दिख रहा ये तैरेता गुलाल है मची हुई है धूम जो ये फागउनी का माल है ये फागउनी का माल है बहुत संदर, बहुत संदर और इस कवेत्री गोष्ठी के अंतिम सूपान पर मैं बहुत ही संमान से आवाज दे रही हूँ डाक्टर चंचला दवेजी को कि वे अपनी कविता से होली के आनन्द को और बढ़ा दें और रंग भर दें जब सोचा कि लिखू कोई कविता तुम्हारे लिए तो शब्द ही खो गए कविता का शीशक है प्रीत के रंग कहां से लाऊं तुम्हारे अनगण प्रेम में रंग भरती बेपनाह चाहत तुम निर्मल निश्चल निश्वार्थ मेरे जीवन की उम्मीद मेरे प्रभात का वंदन पुष्प सुगंदित चंदन शिवाले के घंटों का नाद हो या मेरी दुआउं का समवाद भावना की उडान या जिन्दगी की जंग में प्रीत का रंग हो सुन रहे हो सुन रहे हो मैं क्या कह रही हूं गिर पड़ू मैं तो समालना मुझे रात लोरी बन सुलाना सूरज की पहली किरन बन जगाना नीरस के जीवन में प्रीत के रंग तुम भरना दूसरी कविता मेरे आमू के बाग रंगों की बौचार प्रियफागुन तुम्हे मेरे गीत पुकारे सरसों की डाली गेहूं की बालों बासों के जुर्मुट गीत के हर चंद में हर बंद में देह के पोर पोर में पीडा की मीनारे घर आंगन दहरी द्वारे चीख रही है दसु दिशाएं हे नीलकंट तुम्हें देश पुकारे बीती शरद बसंतरितु आई स्वागत सोगाते अधरों पर लाई जीने के सुखसाधन जीने के सुखसाधन प्यार भरा मन लाई ओ प्रिय तुझे मेरे रंग पुकारे रसकलशों की भर भर कावर और उतर रहे टेसु से प्रियसावर बहुत सुखसाधन बहुत सुखसाधन बहुत अच्छा प्रियोग बहुत सुखसाधन और इस रचना के साथ ही हम उस मुकाम पर आप पहुंचे हैं जहां से होली की उमंग आपको घर के बाहर बुला रही है हम सब को होली खेलने के लिए मंतरित कर रही है तो प्रिय शोताओ आज आपने अंतराष्ट्री महिला दिवस एवं रंग पर्व होली पर आयोजित इस कवेत्री गोष्ठी को सुना और सुन्दर रचनाओं का आनंद लिया जिसके लिए आपका बहुत बहुत आभार मैं आभार प्रगट करती हूँ आकाशवाणी सागर केंद्र का जिन्होंने हम कवेत्रियों को अपनी रचनाए प्रस्तुत करने का उसर दिया साथ ही मैं अपनी साथ ही कवेत्री बहने उनका भी आभार प्रकट करती हूँ श्रीमती सुनीला सराफ, डक्टर करुणा ठाकुर, डक्टर चंचला दवे महुत धन्यवाद और मैं जो इस गोश्टी का संचालन कर रही थी, डक्टर सुश्री शरत सें, आपसे विदा लेती हूँ इन शुबकामनाओं के साथ कि प्रति दिन जीवन में रहे होली जैसे रंग, दूर रहे दुखदर्द हर, छाई रहे उमंग, इस्तरी हो या हो पुरुष, सभी रहे खुश्षाल, शरत सदासद भाओ की उरती रहे गुलाल, धन्यवाद आप सभी का झाल झाल झाल